नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास देखिए एलईडी लाइट लगा रहे हैं। जैसे कैसे कनेक्शन करना है आइए हम बताते हैं। सबसे पहले कैमरा में दिखाइए, यहाँ से ढंग से यहाँ दिखाइएगा। तार को दिखाना है। देखिए प्लस है, रेड रेड तार वहीं दिखाइए ना, दिखा रहे हैं। देख सकते हैं। ये प्लस तार है, ये प्लस तार है। छोटा रहने के कारण इसको दोनों में अटैच कर दिया, जोड़ दिए इसको। एक हो गया रेड तार, ये हो गया माइनस माइनस एक में जोड़ देते हैं इसको जोड़ के दोनों एक कर देते हैं। ये हो गया माइनस। अब स्विच देखिए कैसे लगाते हैं, चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीचे थोड़ा दिखाइएगा, यहाँ पे बैठ के थोड़ा दिखाइए। हाँ यहाँ देखिए देखिए लॉक के तार है, जिसमें इसमें वो है रेड पर ब्लैक, वो है हल्का रेड। जब पूरा रेड है उस पर तार घुसा देना है, माइनस वाला घुसाना है, ये काला वाला घुसाना है। इसको यहाँ से रेड वाला पे, रेड पर ब्लैक, इस पर ऐसे घुसा देना है। उसके बाद इसको लगा देना। ये लॉक का तार है, ये देखिए लॉक का तार है। अगर आ गया माइनस घुसा दिए प्लस में, देखिए ये ब्लैक का तार घुसा दिए, ये ब्लैक पर वाइट है, जो रेड वाला घुसा है प्लस वाला में। अब आ गया ये प्लस, ब्लैक वाला हो गया प्लस, अब ये हो गया माइनस। अब माइनस वाला को घुसा देना यहाँ प्लस में, इसको जोड़ देना। इसका प्लस वाला ये है, देखिए इसको ऐसे प्लस वाला जोड़ देना। उसके बाद इसको ये तार को, माइनस वाला तार को आर्थिक बॉडी में देना चाहिए। देखिए जल गया, यहाँ पर देखिए स्विच ऑफ है, ये ऑन हो गया, बस वो बंद हो गया, देखिए चालू हो गया। बस इसी तरह से कर देंगे इसमें, फिर बाहर नहीं है। देख सकते हैं लाइट जल गया, जल गया। बस ये बस करना प्लस वाला, ये इसका तार प्लस वाला इसको माइनस में कर देना है स्विच से, इसका माइनस वाला लॉक से प्लस कर देना है। अब माइनस कहूँ से हटा देना चाहिए, अर्थिंग इसको बॉडी से लेके बस चालू कर देना। इसको ऑन हो गया, बस इतनी। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छा लगा शेयर करें, कमेंट करें।